और उधर मध्य प्रदेश में तेज बारिश का दौर पिछले कई दिनों से जारी है। प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में बारिश ने तबाही मचा रखी है। रायसेन के बंदान नाले में मासूम बह गया था, जिसका शव मिला है। शिवपुरी में बाढ़ जैसे हालात है, तो वहीं नदी नाले उफान पर है। जिले के मणिखेड़ा अटल सागर बांध के 8 गेट खोल दिए गए। इसके बाद शिवपुर की तस्वीर देखिए। लगातार बारिश से बड़ौदा कस्बे में पानी भर गया है। एसडीआरएफ की टीम मौके पर मौजूद है। अगर अब सागर जबलपुर मार्ग की बात की जाए तो नदी का पुल बहने से पूरी तरह से मार्ग बाधित है। 4 तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं रायसेन, शिवपुर, शिवपुरी और सागर से, जहां पर बारिश ने जनजीवन अस्त व्यस्त कर दिया है।